If you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe to my channel and press that bell icon to get notified whenever I upload a new video. Hey guys, what's up? My name is Montra Big Boy and welcome back to my channel Montra Big Boy. So आपको जैसे कि मेरे सबटाइटल से पता चल गया होगा कि ये वीडियो किस बारे में है, तो मैं आपको मेरी सबसे फेवरेट साइकिल से मिलाने वाली हूँ और वो है Montra Big Boy फैट बाइक. So let's get started. तो गाइस अब हम जाएंगे एक छोटे से राइड पे और हाँ इसका सीट भी तो मुझे सीट एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि मैं ऐसे ही जो लंबे है वो ऐसे यूज़ कर सकती हूँ. तो आइए अब हम इसके फीचर्स के बारे में थोड़ा डिटेल्स में जानते हैं. इस साइकिल का मेन हाईलाइट है इसका टायर जो कि है वोंडा का 26x4 इंच. इसमें एक्सएमआर का 26 अलॉय सिंगल वॉल रिम है विद 32 होल जिसके लिए रिम का वेट हल्का हो जाता है. पे फ्रंट एंड रियर मैकेनिकल डिस्क ब्रेक है जो कि है रेडियस का. एक्सएमआर का अलॉय हैंडल बार भी मिल जाता है. एक्सएमआर अलॉय स्टील भी है. यहाँ पे एक्सएमआर का हैंडल ग्रिप मिल जाता है और इसका सिस्टर सिमानो का टॉर्नी SL TX50 7 स्पीड सिस्टर है. और निको का थ्रेडलेस हेडसेट. इस साइकिल का फ्रेम एल्युमिनियम अलॉय से बना हुआ है जिससे इस साइकिल का वेट बहुत हल्का हो जाता है और इस फ्रेम पे लाइफ टाइम वारंटी भी है. इस साइकिल का सीट पोस्ट स्टील का है जो कि एडजस्टेबल है एंड सैडल एक्सएमआर का है जो बहुत कंफर्टेबल है. मोंट्रा का इस फैट बाइक पे फ्रंट पे स्टील रिजिड फोर्क है. इस साइकिल पे सिमानो का टॉर्नी RDTY500 7 स्पीड रेयर डीरेलर है. फ्रंट पे कोई डीरेलर नहीं है. इस साइकिल का डिज़ाइन इंग्लैंड से किया हुआ है. इस पे निको का पैडल है. इस पे प्रो व्हील का 42 टीथ अलॉय क्रैंक है. फ्रेंड्स अब हम लोग हैं प्रिंसेप घाट पे और यहाँ का व्यू देख सकते हैं. ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है और ये है सेकंड ब्रिज. आज मैं सुबह के 7 बज रहे हैं और मैं आज आई हूँ प्रिंसेप घाट अपना साइकिल लेके और हम लोग एक छोटे से राइड में निकले हुए हैं. आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल व्यू है यहाँ का और हम लोग थोड़ा सा और इसको एक्सप्लोर करने वाले हैं और थोड़ा सा घूमने वाले हैं. तो हम लोग ने बहुत देर तक साइकिल चला के यहाँ पर एट लास्ट यहाँ पहुँचे हैं. तो
और यहाँ का व्यू बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है। हम लोग अभी गंगा के साइड भी जाएंगे और वहाँ का व्यू और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल है, तो लेट्स गो। तो अब हम आ गए गंगा के साइड में। यहाँ पे साइकिल लाना अलाउड नहीं था, इसलिए मुझे साइकिल बाहर ही रखना पड़ा। मैं यहाँ पर सिर्फ आपको यहाँ का व्यू दिखाने के लिए आई हूँ। यहाँ का व्यू बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है और यहाँ बहुत सारे सूट्स होते रहते हैं। आप गंगा में बहुत सारे स्टीमर्स देख सकते हैं। और ये है पार्क, यहाँ पे सब बैठ के चिल करते हैं। और ये है प्रिंसेप घाट स्टेशन, जो घाट के बिल्कुल पास है। घाट के उस पार जाने के लिए हमें ये क्रॉस करना पड़ता है। तो इस साइड है प्रिंसेप घाट और उस साइड पे है जेम्स प्रिंसेप। अब हम जा रहे हैं घर और जाने से पहले मैं आपको और एक बार यहाँ पे बहुत ग्रीनरी है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको ये साइकिल को लेके और भी वीडियोस चाहिए तो वो भी मुझको ज़रूर बताइए। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। मैं आपको मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में। जल्दी बाय।